किसी रसिक ने कहा था कि बिहारी जी के चरणों में जाकर रोना अच्छी बात है, संसार के आगे रोना गलत बात है। क्यों? क्योंकि संसार के आगे रोगे तो संसार आपके आंसुओं की कीमत नहीं समझ पाए, लेकिन वही आंसू अगर बिहारी जी के मंदिर में जाके गिरते हैं तो सरकार आंसू की एक एक बूंद को इकट्ठा करके उसे मोती मान के एक मोतियों का हार समझ के अपने हृदय से लगा लेते हैं। ये भक्त के प्रेमियों के आंसुओं की कदर है, जिनको केवल और केवल हमारे बिहारी जी जानते हैं, जिनको केवल और केवल हमारे सरकार समझ पाते हैं। आओ बड़े भाव से बिहारी जी से ये प्रार्थना, ये विनय कर ले, बड़े आनंद के साथ, बड़े भाव के साथ।